गाइस एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टैग वाम केस। अगर आप भी यूज करते हैं Vivo T4 Pro का फ़ोन और आप अपने फ़ोन में कोई भी वॉल्यूम प्रॉब्लम है तो वॉल्यूम प्रॉब्लम को सॉल्व करना चाहते हैं, सही करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे इस वीडियो में आपको बताने वाले। वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। सबसे पहला काम है गाइस, आपको अपने फ़ोन के सेटिंग्स में आना है। फ़ोन के सेटिंग्स में आने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आपके स्क्रीन पे शो होता है। आप सबसे ऊपर सर्च बार देख रहे हैं, आपको सर्च बार यहाँ पे ऊपर मिल जाता है। सर्च बार पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको लिखना है मोनो, MONO। मोनो लिख के सर्च करेंगे। यहाँ पे एक ऑप्शन मोनो ऑडियो नाम से मिल जाएगा। आप मोनो ऑडियो के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे मोनो ऑडियो का जो ऑप्शन है आप इसको ऑन कर दीजिएगा। इसके बाद जो ऑडियो बैलेंस है इसको आप कोई म्यूजिक चला के चेक कर लीजिए। राइट साइड करने पे, लेफ़्ट साइड करने पे या सेंटर में करने पे कहाँ पे आपको बेटर साउंड मिल रहा है। जहाँ पे आपको बढ़िया साउंड मिले म्यूजिक चला के आप चेक कर लीजिए, वहीं करके इसको छोड़ दीजिए। इसके बाद सेटिंग में आइए। सेटिंग में यहाँ पे थोड़ा नीचे आइएगा, एक ऑप्शन आपके फ़ोन में साउंड एंड वाइब्रेशन नाम से मिलेगा, आप इस पर क्लिक करिएगा। इस ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद देख पाएंगे यहाँ पे कुछ ऐसा इंटरफेस स्क्रीन पे शो होता है। अभी दोस्तों आपके फ़ोन में 100% वॉल्यूम होता है, लेकिन एक ऑडियो बूस्टर का ऑप्शन होता है, इसको ऑन कर देंगे तो आपके फ़ोन में 150% तक वॉल्यूम इंक्रीज बढ़ जाता है।